पुल जो रहता है 12 से 12:30 फर्स्ट होगा, 3 से 3.5 सेकेंड, और लास्ट होता है 5 से 5:30। ठीक है। वीडियो में ले रहा है। तो गाइज हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं अपनी जर्नी मुंबई से लोनावला के लिए। यहाँ पे छोटा सा ब्रेक लेके चाय नाश्ता करके अब निकल रहे हैं। बाइक में मैंने लोकेशन भी डाल दिया है वेट एंड जॉय का। और मोस्टली प्लान ये है कि एक दिन स्टे करना है, होटल या विला जो भी मिलेगा उस हिसाब से। और नेक्स्ट डे बोशी डैम, टाइगर पॉइंट्स और जो भी पॉइंट्स है लोनावला में फेमस वहाँ पे विजिट करेंगे। तो चलिए इस जर्नी को कंटिन्यू करते हैं। हम लोग जो निकले हैं आज सैटरडे है और फ़िलहाल तो रास्ता पूरा खाली है। और आगे देखते हैं, अगर विलेजेस में ट्रैफिक मिली तो मिली, वरना क्लियर होना चाहिए मोस्टली। और यार आज सैटरडे है तो आई होप वेट एंड जॉय में भीड़ ना हो, क्योंकि मॉनसून सीज़न है तो मोस्टली लोग प्रीफर नहीं करते रिसोर्ट जाना। बट लेट्स होप कि वहाँ पे रश ना हो। अगर हुई तो भी क्या कर सकते हैं अब।
फाइनली 3 आवर्स ट्रैवल करने के बाद वेट एंजॉय आ चुका है और अभी 12 बज रहे हैं और वेट एंजॉय आई गेस 10 बजे स्टार्ट हो जाता है। कितना है पार्किंग का? 50। कितने बजे स्टार्ट होता है वेट एंजॉय? नोवा का जो टाइमिंग है 10 से 5 बजे तक राइड चालू रहती है, 5:30 बजे तक क्लास में फुल होता है, उसके बाद एग्जिट होता है। तो पूल में से कब 5:30? पुल जो रहता है 12 से 12:30 फर्स्ट होगा, 3 से 3.5 सेकेंड और लास्ट होता है 5 से 5:30। ठीक है। एग्जिट करने के लिए सेकंड नंबर है, सामने से नहीं जाना है, एग्जिट के लिए सेकंड नंबर है। तो भाई पार्ट 1 वीडियो यहीं पे ख़त्म करते हैं फ्रॉम मुंबई टू लोनावला और अब पार्ट 2 की वीडियो में हम होंगे वेट एंजॉय में। तो मिलते हैं आप सबसे पार्ट 2 में।